अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज ये मोटरसाइकिल है, इसका इंजन बहुत आवाज़ कर रहा है, तो अभी हम इसको पूरा इंजन खोलेंगे। आपको वीडियो एंड तक देखना और लाइक और सब्सक्राइब भी करना। अभी खोलना स्टार्ट किया जी मोटरसाइकिल।
ये बैरिंग चेंज होगा, किक का ये जो शाफ्ट चेंज होगी। हमारा नेक्स्ट पार्ट देखिए। आ गए जी खराजी के पास। ये जो है दोनों बैरिंग इसके चेंज करेंगे। कटो जी बाहर पर एक मोबाइल काटर रखी उसी काटर से वो आई थी। हाँ टैग ही काटर चाल है पहले। ये देखें जी बाहर आ गए ना, ये निकले जी इसके पुराने बैरिंग। ये बिल्कुल फारक है जी, ये नए लगाओ जी। आओ जी नए लगा जी। ठीक है सर। देखते रहिए नेक्स्ट पार्ट में, अभी जोड़ेंगे जब इंजन।